वेलकम दोस्तों, आपका स्वागत है एमजे फैक्ट्स में। आज हम बात करेंगे टॉप 5 फैक्ट इन द वर्ल्ड। फैक्ट नंबर 5, रूबिक क्यूब के पानी ने जब क्यूब बनाया था तब उसे हल करने में 1 महीना लग गया था, जबकि अब रूबिक क्यूब को हल करने का रिकॉर्ड 3.47 सेकंड है। फैक्ट नंबर 4, अगर आप सिगरेट नोशी की आदत को 1 महीने में खत्म करना चाहते हैं, जब भी सिगरेट नोशी की तलब हो तब अपनी जुबान की नोक से नमक को चाट लें। फैक्ट नंबर 3, चीता दुनिया का सबसे तेज जानवर है। क्या आप जानते हैं आपकी चींक चीते की रफ्तार से भी ज्यादा तेज होती है। फैक्ट नंबर 2, श्रू एक वाहिद ऐसा जानवर है जो मसालेदार खाना पसंद करता है। फैक्ट नंबर 1, डेनमार्क का फ्लैग दुनिया का सबसे कदीम और मुसलसल इस्तेमाल होने वाला परचम है। और वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।